Weakness is death. कमजोरी ये मृत्यु है. Stress is death. और तनाव जो है ये भी मृत्यु है. Many of us, we don't know all these consequences and we are getting involved with the fruits of death. और हम इस कई इन विषयों को नहीं जानते और मृत्यु के जो फल है उसके साथ हम जुड़ जाते हैं. So because of that, we die early. और इसके वजह से हम बहुत जल्दी मृत्यु कर पाते हैं. Okay. Yeah. So we have to know these important lessons so that we can be a man of God, a woman of God in this earth. और ये सारे जो बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है इनको हमें जानना है. सभी महत्वपूर्ण विषय है. सारा का सारा महत्वपूर्ण विषय है. इधर जो कोई बोला जाता है, दैट इज लाइफ एंड डेथ मैटर ओनली. ये जीवन और मृत्यु का विषय है. यस, लेट अस टर्न टू हीब्रूज चैप्टर 2 वर्स 14 टू 16. इब्रानी दूसरा अध्याय 14 से लेकर 16 तक. Can we read this in New Living Translation? Because God's children are human beings made of flesh and blood, the Son also became flesh and blood. For only as a human being could he die, and only by dying could he break the power of the devil who had the power of death. Only in this way could he set free all who have lived their lives as slaves. Hey, you have to read. आपको साथ में पढ़ना है. Verse 15. Only in this way could he set free all who have lived their lives as slaves to the fear of dying. Verse 16. We also know that the Son did not come to help angels, but he came to help the descendants of Abraham. Everyone is afraid of death. हर एक व्यक्ति मृत्यु से डरता है. No one wants to die. कोई मरना नहीं चाहता. इधर कोई मरने के लिए तैयार है? No one wants to die. कोई मरना नहीं चाहता. Everybody is afraid of death. सब मृत्यु से डरते हैं. Even old people don't want to die. जो बुजुर्ग लोग हैं वो भी नहीं मरना चाहते. Nobody wants to die. कोई मरना नहीं चाहता. People in ICU also don't want to die. ICU में जो भर्ती है वो भी मरना नहीं चाहते. Everybody want to live. सब जीना चाहते हैं. Why? क्यों? Because they don't know what's on the other side. क्योंकि वो नहीं जानते कि दूसरी तरफ क्या है. Because this death is such a thing that nobody knows what's going to happen after that. क्योंकि मृत्यु ऐसी एक चीज है कोई नहीं जानता कि इसके बाद क्या होता है. But the truth of the matter is, death is an incident which is fixed in every one of our lives. लेकिन सच्चाई ये है कि मृत्यु ऐसा एक विषय है जो हम सभी के जीवन में ये नियुक्त किया गया है. If you have a birthday, you will have a death day. अगर आपका एक कोई जन्मदिन है तो मृत्यु का दिन भी होने वाला है. Through your birth, you enter this earth. और आपका जो जन्मदिन है उस दिन आप इस पृथ्वी पर प्रवेश करते हो. Through death, you exit. और मृत्यु से आप यहाँ से बाहर निकलते हो. Exit किधर है? ईश्वर है या ईश्वर है, हेवन में है या हेल में, कुछ मालूम नहीं. और कोई नहीं जानता कि स्वर्ग या पृथ्वी में है. सो इफ यू आर गोइंग टू डाई देन यू विल बी टेरिफाइड. तो अगर इस प्रकार से आप मरने वाले हो तो आप बहुत ही भयभीत हो जाओगे. If somebody is going to kill you, you'll scream. अगर कोई आपकी हत्या करना चाहता है तो आप जोर से चीख कर चिल्लाओगे. Because you have a fear of death. क्योंकि मृत्यु का भय है आप में. Nobody wants to die. कोई मरना नहीं चाहता. Even believers don't want to die. और विश्वासी भी मरना नहीं चाहते. And the truth of the matter is. और सच्चाई ये है. Many people think I don't have fear. और बहुत से लोग ये सोचते हैं कि मुझ में कोई डर नहीं है. You see people driving the bike. आप देखो बाइक जब रास्ते पे लोग चला रहे हैं. How they drive the bike? किस प्रकार से चला रहे हैं? I tell you they show everybody I don't have any fear. और वो इस प्रकार लोगों को दिखाना चाहते हैं कि मुझ में कोई भय है ही नहीं. But actually he is afraid. लेकिन सच बात यह है कि वो डरा हुआ है. If he doesn't drive like that, his girlfriend will leave him. अगर उसने इस प्रकार से नहीं चलाया तो उसकी जो गर्लफ्रेंड है उसे छोड़ देगी. So everybody is motivated by fear only. तो सारे लोग इस भय से ही उनको प्रेरणा मिलती है. Listen, fear of death transforms itself into
many, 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 many types of fear in our lives. मृत्यु का जो भय है ये ऐसे परिवर्तित होके विभिन्न प्रकार के भय हमारे जीवन में हो जाता है. Some people have fear of heights. कुछ लोगों को ऊंचाई का डर रहता है. How many of you have fear of heights? कितनों को ऊंचाई से डर लगता है? Come on, can you put your hands up? आप अपने हाथों को दिखाएं अगर आपको ऊंचाई से डर लगता है. Please stand. खड़े हो जाएं. Please stand. खड़े हो जाएं. चलो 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 चलो. How many have fear of deep water? और कितने लोगों को गहरे पानी से डर लगता है? अपने हाथों को दिखाएं. Come on, stand, stand. बहुत गहरे पानी से आपको डर लगता है. How many of you are afraid of dogs? कितने लोग कुत्तों से डरते हैं? चलो स्टैंड स्टैंड. कुत्तों से. हाउ मेनी ऑफ यू आर अफ्रेड ऑफ कॉकरोचेस? कितने लोग कॉकरोच से डरते हैं? चलो चलो स्टैंड स्टैंड स्टैंड. कम ऑन, कम ऑन, नेक्स्ट. How many of you are afraid of darkness? कितने लोग अंधकार से डरते हैं? अगर लाइट नहीं हो तो आपको डर लगता है. अंधकार से कितने लोग डरते हैं? Cockroaches. How many of you are afraid of, you know, failure? कितने लोग हारने से डरते हैं? आपको हार से डर लगता है. नुकसान से डर लगता है. Failure. आपको हार से डर लगता है. How many of you are afraid of men, the men, you know? कितने ऐसे लोग हैं जो पुरुषों से डरते हैं, आदमियों से डरते हैं? आपको पुरुषों से, लोग से, लोगों से, लोग से. How many of you are afraid of teachers? कितने लोग शिक्षकों से डरते हैं? आपको शिक्षकों से डर लगता है? कोई? How many of you are afraid of gurus and pastors? और कितने लोग ऐसे गुरु या पासबान से आपको डर लगता है? I have met many people. They said I will never cross my guru. और मैं कई लोगों से, I will do. I'm afraid of him. कई लोगों से मिला हूं जो जिन्होंने कहा कि मैं अपने गुरु के विरुद्ध तो कभी नहीं जाऊंगा, मुझे बहुत डर लगता है. How many of you are afraid of persecution? कितने लोग ताड़ना से डरते हैं? Can I see? आप खड़े हो सकते हो अगर आपको ताड़ना से डर लगता है. Now some of you are standing, some of you are sitting. और कुछ लोग खड़े हैं, कुछ लोग बैठे हैं. People who are standing, look around and see the people who are sitting. और जो लोग खड़े हैं आप जरा इधर देखिए जो लोग बैठे हुए हैं. Okay. All those people who are sitting, they are afraid of standing up. ये जो लोग बैठे हुए हैं वो डरते हैं खड़े होने से. They are not Superman. वो कोई सुपर ह्यूमन नहीं है. They are not. वो सुपरमैन नहीं है. वो झूठ बोल रहा है. ओके. वो झूठ बोल रहे हो बैठ के. We all have the fear of death. हम सभी में मृत्यु का भय है. All the fear which you have is actually fear of death. और जितना भी भय आपके जीवन में है ये सब मृत्यु के भय से जुड़ा हुआ है. It transforms itself. वो अपने आप को इस प्रकार से परिवर्तित कर देता है. Fear of sickness. बीमारियों की भय. Fear of any type of fear. और किसी प्रकार का भय. The fear of death in another form. वो मृत्यु का भय है दूसरे एक रूप में. Okay. Now Jesus has said. लेकिन यीशु ने कहा है, डरना नहीं. You should not fear. आपको डरना नहीं है. Never fear. कभी भी डरना नहीं है. Let's turn to Matthew chapter 10. मत्ती 10 को देखें. 26. 26वां वचन. Therefore do not fear them. So उनसे मत डरना. So do not fear them. So उनसे मत डरना. Matthew 10:28 और मत्ती 10 का 28 को देखें. Do not fear those who kill the body but not kill the soul. उनसे मत डरना जो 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 आत्मा को कुछ नहीं कर सकते बल्कि शरीर को ही कर सकते हैं. Don't fear anyone. आप किसी से नहीं डरना.
Because there is a reason why we should not be afraid. और इसका एक कारण है क्यों आपको नहीं डरना है. One day I was going in a city with a friend of mine. एक शहर में एक बार मैं अपने दोस्त के साथ जा रहा था. We were driving a bike. हम बाइक चला रहे थे. So we were driving and the police, traffic police caught us. और जब हम बाइक चला रहे थे तो ट्रैफिक पुलिस ने हमें रोक दिया. So I was very concerned because I was driving that bike and it was another city. So I was wondering what I will do now. तो ये दूसरा शहर था. मैं थोड़ा चिंतित हुआ कि मैं दूसरे शहर में हूँ और मैं वो उस बाइक को चला रहा हूँ. I became afraid. तो मैं थोड़ा डरा. But my friend, he was very bold. लेकिन मेरा जो दोस्त था वो बहुत ही धैर्य के साथ बैठा हुआ था. He began to bombard that policeman. वो पुलिस पर ही चिल्लाने लग गया. And the policeman also agreed to us and he left us. और पुलिस जो थे उन्होंने भी हमारी बात को मान लिया और हमें छोड़ दिया उन्होंने. बिकॉज ही वॉज क्लोज टू द पॉलिटिशियन ऑफ दैट लोकल सिटी. क्योंकि उस जो शहर के जो बड़े नेता थे उसके साथ इनका करीबी रिश्ता था मेरे दोस्त का. टुडे मेनी ऑफ अस वी सीम टू बी वेरी फियरलेस. आज हम में से कई लोग ऐसे मानो दिखते हैं जैसे कि कोई भय है ही नहीं. बिकॉज वी हैव अवर होप इन समथिंग विच इज सो वेरी फ्यूटाइल. क्योंकि रियलिटी क्योंकि हमने अपनी आशा ऐसी कुछ बेकार सी चीज बेकार सी हकीकत जो हमारे सामने है उस पर हमने अपनी आशा को आधार किया है. सो पीपल हु आर पोस्टिंग एज इफ दे आर वेरी फियरलेस पीपल दे आर एक्चुअली ए लाई इन देमसेल्व्स. और जो सचमुच जो वो लोग हैं जो ऐसे मानो दर्शाते हैं कि उनको कोई डर है ही नहीं वो सचमुच एक झूठ जी रहे हैं. So you need to be delivered of the spirit of fear which is working in you. तो आपको मृत्यु के भय से इस आत्मा से छुटकारा पाना ही है. So what is death? मृत्यु क्या है? Death is an event. वो एक ऐसी घटना होती है. It is also a person. वो एक व्यक्ति भी है. It's a spirit. ये आत्मा भी है. So we should also understand death is not only an event, it is also a spirit. और हमें समझना है कि मृत्यु केवल कोई घटना नहीं है ये एक आत्मा भी है. Let us read John chapter 8 verse 51. यूहन्ना 8:51. First I want to teach you certain things about death, then I am going to pray for you. मृत्यु के विषय कुछ बातें मैं आपको पहले सिखाऊंगा फिर आपके लिए प्रार्थना करूंगा. So God will deliver you from every fear of death. Today, ताकि परमेश्वर आपको मृत्यु के हर एक भय से छुड़ा दे. John chapter 8 verse 51. यूहन्ना 8:51. Can we read it together? Most assuredly I say to you, if anyone keeps my word, he shall never see death. Now here Jesus Christ is saying, he will never see the spirit of death. और यहां पर यीशु मसीह कह रहे हैं कि आप मृत्यु की आत्मा को कभी नहीं देखोगे. Now there is somebody called the spirit of death. तो मृत्यु की आत्मा नामक कोई तो है. Okay, it is an evil spirit. ये एक दुष्ट आत्मा है. Of a very high order. और बहुत ही उच्च स्थल पर आते हैं. It is going to visit each and every one of you if you do not follow certain things in your life. और कुछ बातों का आप सही तरीके से आप उसके पीछे ना चले तो ये जरूर आपके जीवन में आएंगे. If you go to Hindu religion, अगर आप हिंदू धर्म में जाते हो, they have a name for this spirit of death. और ये मृत्यु की आत्मा का एक नाम उन्होंने दिया है. They say that Yamaraj. वो यमराज कहते हैं. If you are from Hindu religion, you will know what I am talking about. अगर आप हिंदू धर्म से हैं तो आप जानोगे वो यमराज कहते हैं उन्हें. यमराज is one of the most scary spirits you can ever see in your life. यमराज ऐसा एक बहुत ही डरावना एक दुष्ट आत्मा है जो आप अपने जीवन में देख सकते हो कभी भी. When you see यमराज, अगर आप see the spirit of death, your face will become twisted. अगर आप यमराज को देखते हो तो आपका चेहरा ही ऐसे टेढ़ा हो जाएगा. इट इज सो फेरोशियस. वो इतने डरावने दिखते हैं. यू कैनॉट सी
the face of that spirit. और उस आत्मा के उस चेहरे को आप देख भी नहीं सकोगे. That's why many people when they die, you see their face is already deformed. और इस कारण जब भी कोई व्यक्ति मर रहा होता है, अगर आप उनके चेहरे को देखें तो उनका चेहरा एकदम सिकुड़ सा जाता है. Why their face is deformed? और उनका चेहरा ऐसे टेढ़ा क्यों हो गया है? Because they have seen something they should not see. और क्योंकि वो ऐसे कुछ चीजों को देख रहे हैं जिन्हें उन्हें देखना नहीं था. That's why many people before they die they scream. और इसलिए मरने से पहले कई लोग ऐसे चीखते हैं. Why they scream? क्यों वो चीख रहे हैं? Because they are seeing something which comes on the time of their death. क्योंकि वो ऐसे कुछ चीजों को देख रहे हैं जो मृत्यु के समय वो देख पाते हैं. Who will save you from that spirit of death? कौन इस मृत्यु के आत्मा से आपको बचा सकता है? Today we need to know the reality. आज हमें सच्चाई को जानना है. Religion teaches some reality somewhere. और धर्म हमें विभिन्न प्रकार की सच्चाई को सिखाते हैं. So it is important that we know the truth. तो ये महत्वपूर्ण है कि हम सच्चाई को जानें. Who will save you from the spirit of death? मृत्यु के आत्मा से कौन आपको बचाएगा? Because when you die, it will come. आप जब मरोगे तो आएगा जरूर. That's why Jesus is saying, if anyone keeps my word, you will not see the spirit of death. और इसलिए यीशु कहते हैं कि यदि कोई व्यक्ति मेरे वचन पर चलेगा तो आप मृत्यु को नहीं देखोगे. My word. मेरे वचन को. My word. मेरे वचन को. Why Bible school is important? और क्यों ये Bible school महत्वपूर्ण है? हमने कहा. This word will keep you safe from spirits of death. ये वचन आपको मृत्यु की आत्मा से बचाए रखेगा. This is not an ordinary book. ये कोई साधारण किताब नहीं है. This book you buy in 200 rupees. शायद 200 रुपए में आपको ये किताब मिल जाएगी. It is available in the market, Amazon, everywhere it is available. Amazon पे जाओ या कोई दुकान में चले जाओ, आपको शायद ये किताब मिल जाएगी. You can read it. आप पढ़ सकते हो. इट इज इन योर मदर टंग. ये आपकी मातृभाषा में उपलब्ध है. स्टोरी फॉर्म. और एक कहानी के तौर पर इट्स वेरी इजी टू रीड. ये आसान है पढ़ने के लिए. इट्स नॉट डिफिकल्ट टू रीड. कोई मुश्किल काम नहीं है पढ़ने. इट्स वेरी वेरी इजी टू रीड. ये बड़ा आसान है पढ़ने के लिए. एंड आई एम हियर टू teach you some good things about it also. और मैं यहाँ पर हूँ आपको सिखाने के लिए इस किताब से कई सारी. Every Sunday I teach you. हर रविवार को सिखाते हैं कई बातें. Because this will keep you from the spirit of death. क्योंकि यह आपको मृत्यु की आत्मा से बचाए रखेगा. This will keep you safe from the spirit of death. और उस मृत्यु की आत्मा से आपको सुरक्षित रखेगा. There are also people who will not pass through the event of death. और कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो ये मृत्यु की अवस्था से, ये घटना से वो गुजरेंगे भी नहीं. There are people who have not seen death. They just circumvented went and they go to heaven. और वो मृत्यु को देखेंगे भी नहीं, बल्कि उसको उसको वो रास्ता अलग से लेकर वो सीधा स्वर्ग जाते हैं. See, let us see verse Luke chapter 9. लूका का 9 अध्याय 27. 27वां वचन. Luke 9:27. Can we read it together? क्या हम इसे साथ पढ़ेंगे? But I tell you, is it there? Come on, let's read it together. हम सब साथ में पढ़ें इसे. But I tell you, truly there are some standing here who shall not taste death till they see the kingdom of God. There are people who will not die. There are some people. They need not die. They will not die. That's what the Bible says. और ऐसे कुछ लोग होंगे जिनको मरने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऐसे बाइबल में लिखा है. There are incidences where people are alive. और ऐसे कुछ घटनाएं भी हैं जहां लोग अब भी जीवित हैं. Even there are people who are alive in this world. और ऐसे भी घटनाएं हैं जहां पे लोग 400 साल से ऊंचे उनकी उम्र है, वो अब भी जीवित है. They are believing in this book. वो इस किताब पर विश्वास रखते हैं. Okay, let's turn to Revelation chapter 6 verse 8. प्रकाशित वाक्य 6:8 को देखेंगे, तुरंत निकालेंगे. Revelation 6:8, I am teaching you about the spirit of death. और मृत्यु की आत्मा के विषय आपको सिखा रहे हैं. प्रकाशित वाक्य 6:8. Yes, can we read it together? So I looked and behold a pale horse, and the name of him who sat on it was death, and Hades followed him, and power was given to them over a fourth of the earth to kill with sword, hunger, death, and by the beasts of the earth. See, here was someone who was sitting on a pale horse. और यहाँ पर एक व्यक्ति दिख रहा है जो एक पीला सा घोड़े पर बैठा हुआ है. His name is called death. उसका नाम ही मृत्यु कहा गया है. Now he is an evil spirit. और ये एक दुष्ट आत्मा है. Now this is the person I am talking about. और यही वो व्यक्ति है जिसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ. Now this person works on entire
humanity on this earth. और ये जो व्यक्ति है ये सभी पर कार्य करता है, सारी इंसानियत जो इस पृथ्वी पर है उन पर कार्य करता है. This person, this spirit enters your life. और ये आत्मा आपके जीवन में प्रवेश करता है. Now I'll go to the next question. When, how does this death enters my life? और अगले प्रश्न पर हम जाएंगे कि किस प्रकार से ये जो मृत्यु है ये हमारे जीवन में प्रवेश करता है. ओके, हाउ डेथ एंटर्स योर लाइफ, कैसे मृत्यु आप में प्रवेश करता है. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल डेथ डजंट एंटर योर लाइफ, इट इज ऑलरेडी देयर इन योर लाइफ. पहली बात ये समझे कि वो आपको अभी प्रवेश करने नहीं वाला है, वो पहले से आपके जीवन में है. डेथ इज अवर डेस्टिनी, ऑलरेडी इट इज अवर डेस्टिनी. और मृत्यु तो हमारा भविष्य ही है, ये पहले से निश्चय किया गया. ओके, इट डजंट एंटर, ये कोई प्रवेश नहीं करने वाला. लेट्स टर्न टू हिब्रूज 9:27. इब्रू 9:27 को देखें. हिब्रूज 9:27 इन एनआईवी, हिब्रूज 9:27 एनआईवी. कैन वी रीड इट टुगेदर. जस्ट एज पीपल आर डेस्टिन्ड टू डाई वंस एंड आफ्टर फेस जजमेंट. ओके, यू आर डेस्टिन्ड टू डाई. आपके लिए ये भविष्य में ये नियुक्त किया गया है कि आपको मरना है. ओके, इट इज ऑलरेडी इन आवर डेस्टिनी, और ये हमारे भविष्य में है ही. सो इन योर डेस्टिनी यू विल डाई, और आपके भविष्य में ऐसे लिखा गया आप मरने वाले. देयर आर मेनी अदर प्रोविजंस आल्सो, बट द डेस्टिनी इज यू विल डाई. और कई सारी और बातें भी आपके जीवन में घटने वाली हैं, लेकिन अंत में यही होने वाला है कि मरने वाले हो. सो एवरीवन हु इज बॉर्न विल लिव And at one point they will die. और जितने लोगों ने इस पृथ्वी पर जन्म लिया है वो जिएंगे, और एक समय आएगा जब उनकी मृत्यु होगी. Okay, there is an entry and there is an exit. और एक समय वो अंदर प्रवेश करते हैं और फिर वहां से बाहर भी निकलते. But this spirit of death begins to work in your life. लेकिन ये जो मृत्यु की आत्मा है ये आपके जीवन में कार्य करना शुरू करते हैं. How it begins to work in your life? ये किस प्रकार से आपके जीवन में कार्य करना शुरू करते हैं? Some people die in their 20s. कुछ लोग जब 20 साल के होते तब मर जाते हैं. Some die 40s. कुछ लोग 40 साल में. 60s. 60 साल में. 80s. 80 साल में. After 80s we don't see anybody. और 80 के बाद बहुत कम लोग दिखते हैं. हाँ, there are people who can live till 200 also, but nobody, we don't see anyone living like that. लेकिन आम तौर पे ऐसे हम किसी को देखते नहीं है जो 200 साल भी जी रहे हैं. Bible gives a provision for you to live long. लेकिन Bible एक ऐसी सुविधा आपको देती है कि आप लंबी उम्र जिए. But how many people don't want to live long? लेकिन कितने लोग ऐसे लंबी उम्र जीना चाहते हैं? You have what vision you have? क्या दर्शन है आपका इस लंबी उम्र के लिए? Okay, what measures you are taking to live long? और ऐसा क्या कर रहे हो ताकि आप लंबी उम्र जी सके? Okay, what is the long life which you want to know? और ये ऐसी कौन सी लंबी उम्र है जो आप चाहते हो आप जिए? The answer is in this big book. और ये सारा जवाब इस बड़े से किताब में है. But the truth of the matter is, we are not interested in those things. लेकिन सच्चाई ये है कि हम सब इस चीजों में रुचि नहीं रखते. We are busy handling the day-to-day stress of life. हम जो प्रतिदिन की जो तनाव है उसी को संभालने में लगे हुए. So basically, this death is working in you to kill you. और सच बात ये है, ये मृत्यु आप में कार्य कर रहा है ताकि आपकी हत्या करे. If a man dies at 80, he is actually killed by the death of demon of death. अगर कोई व्यक्ति 80 साल में वो मरता है तो वो सचमुच ये मृत्यु की आत्मा उसकी हत्या कर रहा है. ओके, इवन इफ यू लिव फॉर 100 इयर्स यू आर एक्चुअली किल्ड बाय दिस डेविल. चाहे आप 100 साल क्यों ना जी लो लेकिन ये मृत्यु की आत्मा सचमुच आपकी हत्या कर रहा है. सम पीपल दे डाई वेरी अर्ली. कुछ लोग बहुत जल्दी मर जाते हैं. सम पीपल बिकम वेरी सिक बिफोर दैट ओनली. कुछ लोग उससे पहले ही बहुत ही बीमार पड़ जाते हैं. यू हैव सीन सिक पीपल. क्या आपने बीमार लोगों को जरूर देखा होगा? So unhappy when we see sick people. हमें बहुत दुख होता है जब हम इन बीमार लोगों को देखते हैं. My heart really breaks to see the sick people. और हमारा हृदय टूट जाता है जब हम बीमार लोगों को देखते हैं. But the truth of the matter is, the death of life, this death of spirit of death has worked very successfully in their lives. लेकिन सच्चाई यह है कि मृत्यु की आत्मा उनके जीवन में कार्य कर रहा है. बहुत अच्छे से कार्य करने के लिए ये लोग अलाउ कर दिया. अनुमति दे दी. अनुमति दे दिया. समझ गया. सो टुडे आई देयर आर थ्री थिंग्स यू नीड टू नो. थ्री रीजंस व्हाई द स्पिरिट ऑफ डेथ इज वर्किंग इन माय लाइफ.
आपको ऐसे तीन कारण जानना जरूरी है कि क्यों ये मृत्यु की आत्मा आपके जीवन में कार्य कर रही है। फर्स्ट रीजन, पहला कारण, there are three reasons, okay, first reason, तीन ऐसे कारण है, पहला, hey, you should write this down, या आपको लिख के रखना है, you should write this down, आप मोबाइल में लिखे या पेपर में लिखे, you will, nobody knows also, nobody teaches all, और ये बातें कोई जानता नहीं, कोई सिखाता भी नहीं, okay, first is Romans 6:23, the wages of sin is death, रोमियों की पत्री 6वां अध्याय उसका 23वां वचन, Romans 6:23, the wages of sin is death. क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यु ही है. हाँ, तुम पाप करेगा, तुमको पगार मिलेगा. पाप करेगा, हाँ, गलती करेगा, चोरी करेगा, हाँ, झूठ बोलेगा, उसका पगार तुमको मिलेगा. बोल बोल बाजू में बोल. तुमको अपने पड़ोसी से कहे आप. बोलो. आप कहे उनसे कि अगर आप तुम पाप करते हो, गलतियां करते हो, करता तो है, उसका पगार आपको मिलने है, वाला है, पगार तुमको मिलेगा. मिलेगा, ओके, सबको मिलेगा, सबको भर भर के सबको मिलेगा. बिजनेस करता है, अभी देखो हमारा गांव में बिजनेस करता है, फुल चोरी. बिजनेसमैन है वो, खाली झूठ बोलता है, झूठ बोल के बिजनेस करता है. मैं सोचा ये लड़का क्यों इतना झूठ बोल रहा है, फिर उसका पिताजी उसके बाप था. उसका झूठ बोलने का सिखाया कौन मालूम है, उसका पिताजी. हाँ, वो झूठ को ही विश्वास करता है, वो सच को झूठ मानता है वो. हाँ, फिर वो कितना भी खमाता है ना, परमेश्वर को एक हिस्सा दे देता है, उसको भी, भगवान को भी एक पार्ट देता है. सोचते हुए भगवान मुझे और भी बड़ा बिजनेसमैन बनाएगा, तुमको पगार मिलेगा. बोल बाजू में बोल, तुमको पगार मिलेगा, तुम्हें मिलेगा, तुमको पगार मिलेगा. क्या पगार मालूम है, यही पगार है. देखो पगार क्या है, वेजेस ऑफ सिनेस डेथ, पाप की मजदूरी तो मृत्यु ही है. वी वेजेस ऑफ सिन इज डेथ, और पाप की मजदूरी मृत्यु ही है. यू हैव डन सिन, आपने पाप किया है, यू विल डाई, तो आपको मृत्यु जरूर मिलेगा. दिस इज द डेस्टिनी ऑफ मैनकाइंड, ये मनुष्यत्व का सारा भविष्य. नोबडी कैन चेंज इट, कोई इसे बदल नहीं सकता. ये राजस्थान में चेंज नहीं होता है, वो मणिपुर में चेंज नहीं होता है, तुम किधर का भी हो. The wages of sin is death. लेकिन पाप का जो पगार है, मजदूरी है, वो मृत्यु ही है. वो मृत्यु, you will die. आपको मरना है. अभी इसके आगे एक सेंटेंस लिखा है, But the gift of God is eternal life in Christ Jesus. परंतु परमेश्वर का वरदान हमारे प्रभु यीशु मसीह में अनंत जीवन है. द गाइस हु आर गोइंग टू डाई, दे आर गोइंग टू गिवन ए गिफ्ट बाय क्राइस्ट जीसस. जो लोग मरने वाले थे उन्हें यीशु मसीह एक भेंट देता है, एक तोहफा देता है. इट इज कॉल्ड द गिफ्ट ऑफ गॉड, और इसे परमेश्वर का एक भेंट कहते हैं. इट्स कॉल्ड इटर्नल लाइफ, और यह अनंत जीवन है. Eternal life, अनंत जीवन. No death, कोई मृत्यु नहीं. Even you close your eyes, you open your eyes. अगर आप यहाँ पर पृथ्वी पर अपनी आंखें बंद करते हो, तो कहीं और अपनी आंखों खोल देते हो. Eternal life, अनंत जीवन. Jesus Christ will give. यीशु मसीह आपे देता है. सबको देगा. एक बार एक मुस्लिम लड़की मुझे एक चिट्ठी भेजा. सर, मैं इस्लाम धर्म का हूँ. यीशु मसीह ये भेंट मुझे देगा क्या? जेन्यून प्रश्न है. मैं बोला जरूर देगा, जरूर देगा. तुम किसी भी धर्म का हो, आपको ये भेंट देगा क्या? जरूर देगा. टेल योर नेबर, जरूर देगा. अपने पड़ोसी से कहे कि जरूर देगा. देखो यीशु मसीह इनको देगा, उनको नहीं देगा, ऐसा नहीं है.
ऐसा हमारा स्कूल का टीचर है, किसी को मार्क देगी किसी को नहीं देगी. बराबर. हम यीशु मसीह सबको देगा. बोलो यीशु सबको देगा. यीशु सबको देगा. यीशु सबको देगा. यीशु सबको देगा. तुम हाथ फैलाए ना देगा. तुम क्या करने का? हाथ फैलाए. हाथ हाथ करो ऐसा. तुमको देगा. Whoever give asks him, Lord, give me this eternal life, he will give you. और जो कोई उससे मांगता है कि प्रभु मुझे अनंत काल का जीवन दे, वो उसे देता है. हाँ. Tell your neighbor, you ask, he will give you. अपने पड़ोसी से कहो तुम मांगोगे तो तुम्हें दिया जाएगा. Okay. ठीक है. So this is the first way this spirit of death works in our life. ये पहला तरीका है जब ये मृत्यु की आत्मा आपके जीवन में कार्य करता है. When you have this gift in you, you will never meet that spirit of death. और जब ये भेंट आपके जीवन में है तो मृत्यु की आत्मा से आप कभी मुलाकात नहीं करोगे. वो अलग से मृत्यु होगा. वो मृत्यु अलग होगा. ऐसा नहीं होगा. हे मैंने वार्ड में था. मैं देखा है कैसा लोग मरा है, मरते हैं. मैंने देखा है. तुम नींद नहीं आएगा आपको. बहुत डरते डर डर के मरते हैं. ऐसा चिल्लाते हैं ना वार्ड ऐसा उठ जाएगा ऐसा. ये सच है. ये हंसने का बात नहीं है. ये बहुत सच है. उस दिन में यीशु मसीह आपको बचाएगा. उस दिन में कोई नहीं बचाएगा. कोई आपके साथ नहीं आएगा. आपका परिवार नहीं आएगा. आपका वाइफ नहीं आएगा. हस्बैंड नहीं आएगा. अप्पा नहीं आएगा. अम्मा नहीं आएगा. बच्चा नहीं आएगा. अकेला जाएगा. इसलिए लोग चिल्लाते हैं ऐसा. अकेला कर उनको सामना करना पड़ेगा. उस दिन में क्या होगा तुमका? ये वचन तुम्हारा मदद करेगा. The gift of God is eternal life in Christ Jesus. परंतु परमेश्वर का वरदान हमारे प्रभु मसीह यीशु में अनंत जीवन है. Yes, your death is different death. आपकी मृत्यु अलग तरीके की मृत्यु होने वाली है. The second way death works in my life. और जो दूसरा तरीका जिसमें मृत्यु हमारे जीवन में कार्य करता है. Yes, Proverbs 18:21. नीति वचन 18:21 वचन. Death and life is in the power of tongue. Some people, the second way you death works in you is with your tongue. जीभ में के वश में मृत्यु और जीवन है. कुछ लोगों के जीवन में मृत्यु कार्य करता है उनकी जुबान के द्वारा. बहुत लोगों का जुबान ना बहुत बड़ी लंबा होता है. तुम मरेगा जल्दी मरेगा. जुबान लंबा होता है ना वो जल्दी टिकट मिलेगा तुमको. ओके. क्यों मालूम है क्यों? इधर देखो प्रोवर्ब्स 10:19. नीति वचन 10:19 वचन. Proverbs 10:19. नीति वचन 10 वाद. Hey, are you learning something? क्या आप कुछ सीख रहे हो? I am learning something. अपने पड़ोसी से कहो कि मैं कुछ बातें सीख रहा हूँ. मैं जीने के लिए सीख रहा हूँ. I am going to live long. मैं लंबी उम्र जीऊंगा. I am going to live strong. मैं बल के साथ जीऊंगा. Spiritual. आत्मिक तौर पर जीऊंगा. Proverbs 10:19. नीति वचन 10 वाद अध्याय 19 वचन. In the multitude of words, sin is not lacking. He who restrains his lips is wise. जहां बहुत बातें होती है वहां अपराध भी होता है. परंतु जो अपने मुंह को बंद रखता है वही बुद्धि से काम करता है. मुंह को खोलता है उसको टिकट जल्दी मिलेगा. मुंह को खोलता है डेंजर है वो. तुम्हारा पर्स को खोलो. मुंह को मत खोलो. तुम्हारा मुंह को बंद रखो. पर्स को खोलो. सारे लोग का पैसा चाहिए सबको दे.
पर मुंह बंद रखो, किसी के बारे में बात मत करो। बहुत लोग पर्स को छिपा के रखते हैं, सारे दुनिया के ऊपर बात करते हैं। हाँ, अक्कल वाले लोग क्या करते हैं? अक्कल वाले लोग मुंह को बंद। प्रोवर्ब 17:27, नीति वचन 17वां अध्याय। ही हु हैज नॉलेज स्पेयर्स हिज वर्ड, जो संभल कर बोलता है वही ज्ञानी ठहरता है। वो अक्कल वाला आदमी है। अक्कल वाला आदमी संभल कर बोलता है, संभल कर बोलता ही नहीं खाली देखता है। हाँ हाँ, अभी ऐसा देखो, कुछ लोग बड़बड़ करते रहते हैं। डेंजर है, बहुत डेंजर है। औरत लोग बहुत बड़बड़ नहीं करने का, औरत लोग का ऐसा ही बात करना थोड़ा अच्छा लगता है ना। बी केयरफुल, आप संभल कर रहे हैं। बी केयरफुल, गॉड हैज गिवन दैट नॉट टू फॉर यू टू डाई। परमेश्वर ने आपको वो मरने के लिए नहीं दिया है, नहीं दिया। बात करना के लिए एक अलग ड्यूटी है, एक काम है। हाँ, उसके लिए एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिम्मेदारी है। सो सेकेंड वे स्पिरिट ऑफ डेथ वर्क्स इन आवर लाइफ इज आवर वर्ड्स। दूसरा तरीका जिससे कि मृत्यु की आत्मा हमारे जीवन में कार्य करती है वो हमारे शब्दों के द्वारा कार्य करती है। आप समझ रहे हैं ना मैं क्या बोल रहा हूं? हाँ, पहला आप मरेंगे नहीं, पहला बीमार गिरेंगे, बीमार हो जाएंगे। पहला ज्यादा बात करेंगे ना, बीमार हो जाएंगे। ओके हाँ, ज्यादा बात नहीं करना चाहिए कभी भी। बहुत बाइबल पढ़ना चाहिए, बाइबल के वचन को जोर जोर से बोलना चाहिए। हाँ, थर्ड वे हाउ स्पिरिट ऑफ डेथ वर्क्स इन आवर लाइफ। और तीसरा तरीका जिससे कि मृत्यु की आत्मा आपके जीवन में कार्य करती है, प्रोवर्ब्स 21:6, नीति वचन 21वां अध्याय 6वां वचन। प्रोवर्ब्स 21:6, गेटिंग ट्रेशर्स बाय अ लाइंग टंग इज अ फ्लीटिंग फैंटेसी टू दोस हु सीक डेथ। जो धन झूठ के द्वारा प्राप्त हो वह वायु से उड़ जाने वाले कोहरा है, उसके ढूंढने वाले मृत्यु ही को ढूंढते हैं। हाँ, तुम कैसा पैसा कमाता है ये बहुत, यू हैव टू चेक हाउ द मनी कम्स इनटू योर लाइफ। आपको ध्यान से ये इस बात का ध्यान रखना है कि पैसे किस तरीके से आपके जीवन में आ रहे हैं। सबको पैसा, एवरीबॉडी नीड्स मनी, सभी को पैसों की जरूरत है। बट यू कैन ओनली अर्न मनी इन ऑनेस्ट, लेकिन आप पैसों को केवल ईमानदार तरीके से ही कमा सकते हो। यू कैन नॉट अर्न मनी इन अ डिसऑनेस्ट वे, और बेईमानी के साथ आप पैसे नहीं कमा, आपको नहीं कमाना चाहिए। व्हेन यू अर्न मनी इन अ डिसऑनेस्ट वे, जब बेईमानी के साथ आप पैसे कमाते हो, यू विल डाई, आप मर जाओगे। If you don't die, your wife will die. अगर आप नहीं मरते तो आपकी पत्नी मर जाएगी। If she doesn't die, your children will die. अगर वो नहीं मरती तो आपके बच्चे मर जाएंगे। You can see death in such families. मृत्यु इन लोगों के परिवारों में दिखता है। Sudden deaths in the अचानक families. से उनके कोई गुजर जाते हैं। It's because the money is not right money. क्योंकि जो पैसा है वो सही तरीके से नहीं कमाया गया। Because please be very careful about how you earn money. आप बहुत संभाल कर रहिए कि किस प्रकार से आप पैसे कमा रहे हो। You may be, many politicians think this is my chance to make money. बहुत से राजनीतिक दल के लोग सोचते हैं कि ये मेरे लिए एक मौका है कि मैं पैसे कमाऊं। Many politicians think becoming a politician is for making money. और बहुत से राजनेता ये सोचते हैं कि ये हम राजनीति में जुड़ गए हैं ताकि हम पैसों को कमा सके। But they don't know that they are going to lose lives in their families. लेकिन वो नहीं जानते कि वो कई जानों को खोने वाले हैं अपने ही परिवार में। Many authorities are going to lose their personal family members because the money it comes inside their house is wrong money.
बहुत से बेईमान अधिकारी ऐसे हैं जो अपने परिवार से कई सदस्यों को खोने वाले हैं क्योंकि उन्होंने पैसा जो कमाया है वो सही तरीके से नहीं. I want to prophesy on every one of you. मैं आप में से हर एक पर ये भविष्यवाणी करना चाहता हूँ. God is going to elevate you. परमेश्वर आपको उठाने वाला है. He will elevate you. वो आपको उठाने वाला है. He will make you a big man in your life. वो आपको अपने जीवन में बड़ा एक व्यक्ति बनाएगा. He will take you to great heights. वो बड़े mountains. ऊंचाइयों पर लेकर जाएगा, बड़े पहाड़ों पर आपको बिठाएगा. But you be careful. लेकिन आप संभल कर रहे. Which you touch. जो पैसों को आप छूते हो. You can never touch other people's money. दूसरों के पैसों को कभी छूना नहीं. You can never touch other people's money. दूसरों के पैसों को आप कभी छूना नहीं. As a politician, you can never touch the tax money. एक राजनेता होने के नाते जो टैक्स का पैसा है उस पर कभी आपको हाथ नहीं लगाना चाहिए. It will destroy your family. वो आपके परिवार का नाश कर देगा. Many politicians are destroyed. और बहुत से राजनीतिक दल के लोग उनका नाश हो चुका है. They are destroyed by accident, destroyed by terrorism. वो आतंकवाद के द्वारा उनका नाश हुआ है. They are destroyed suddenly. वो अचानक से उनका नाश हो जाता है. It is because of the wrong money. क्योंकि वो गलत पैसा उनके जीवन में है. You can't stop the spirit of death. It knows when it can move inside your home. क्योंकि मृत्यु की आत्मा को आप रोक नहीं पाओगे. वो जानता है कि कभी आपके घर में काम करना है. Nobody can control the spirit of death. मृत्यु की आत्मा को कोई नियंत्रित नहीं कर पाता है. It is a legal expert. और वहां पर वो एक लीगल एक्सपर्ट है. It knows when it will kill you. वो जानता है कि कभी आपकी हत्या करनी है. Many young boys are killed on the road. और बहुत से जवान लड़कों की हत्या हो जाती है रास्ते पर ही. Many young girls are dead. और बहुत सी जवान लड़कियां उनकी हत्या मृत्यु हो चुकी है. Because you cannot, you don't know what principles the death spirit of death works inside your life. क्योंकि आप नहीं जानते कि कौन से सिद्धांतों पर मृत्यु की आत्मा ये आपके जीवन में कार्य कर रही है. Let me tell you, nobody has any control over your death. मैं आपसे कहता हूं कि किसी के पास भी कोई नियंत्रण नहीं है आपके मृत्यु के विषय. Please take this. Ecclesiastes chapter 8 verse 8. Let us read this word. Ecclesiastes chapter 8 verse 8. और सबोपदेशक उसका आठवां अध्याय आठवें वचन को देखेंगे. No one has power over the spirit to retain the spirit. और ऐसा कोई मनुष्य नहीं है. No one has the power in the day of death. ऐसा कोई मनुष्य नहीं है जिसका वश में प्राण पर चले कि वह उसे निकलते समय रोक ले. Friends, no one has any authority on the day of death. और किसी के पास भी कोई भी अधिकार नहीं है कि वो मृत्यु के दिन उसके जान को रोक ले. यू कांट इवन चेंज वन मिनट. यू कांट इवन आस्क गिव मी वन मिनट मोर. और आप एक मिनट भी अधिक नहीं मांग पाओगे. इफ यू हैव टू गो यू विल गो. अगर आपको अगर आपका जाना तय है तो वो आपको जाना ही है उस दिन. यू कांट एक्सटेंड. और आप उसे और लंबा आधा घंटे के बाद मैं आता हूं, मेरा काम है इधर. So be careful. तो आप संभल कर रहे. Live righteously. और धर्मियों के समान आप जिए. In money matters, you be very careful. और पैसों के विषय आप संभल कर रहे. In your mouth, you should be very careful. अपने मुंह के बारे में आप संभल कर रहे. Today, I and my family, we don't talk about anybody. और आज मैं और मेरे परिवार हम किसी अन्य व्यक्ति के बारे में बात नहीं करते. We don't know. हम जानते भी नहीं. We don't know what's happening to people. और लोगों के जीवन में क्या चल रहा है हम नहीं जानते. We talk the word of God. हम परमेश्वर के वचन को बोलते हैं. We talk only the word of God to our children. केवल परमेश्वर के वचन ही हम अपने बच्चों से बात करते हैं. Because we know the seriousness of talking wrong things. क्योंकि हम इस विषय की गंभीरता को समझते हैं कि दूसरों के बारे में बकवास की बातें करने से क्या होता है. Leaders, you be very careful in your life. अगवे जो है आप बहुत संभल कर रहे हैं अपने घरों में. If you are a leader, if you are a father, you be very careful about your life. अगर आप एक अगवे हैं, आप एक पिता हैं, तो आप संभल कर रहे हैं इन विषयों के बारे में. Yes. Now, let me come to the next portion. अगले भाग में हम बढ़ेंगे. How to stop death from working? और मृत्यु को कैसे रोके कि आपके जीवन में काम ना करें? How to stop death from working in my life? मेरे जीवन में मृत्यु को काम करने से कैसे रोके? Okay, let us read John chapter 11 verse 25 and 26. यूहन्ना 11 25 और 26 वचन. John 11 25 and 26. मुझसे साथ पढ़ेंगे. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me
shall never die. Yeah. Jesus Christ is saying, I am resurrection and the life. यीशु मसीह कह रहे हैं कि मैं ही पुनरुत्थान और जीवन हूँ. Now Jesus Christ is not saying I am the Lord of heaven and earth, I am God. He said I am the resurrection. और यीशु ये नहीं कह रहे कि मैं ही प्रभु हूँ या स्वर्ग में विराजमान हूँ, लेकिन कह रहे कि मैं पुनरुत्थान हूँ. See, the word resurrection is only in this book. और पुनरुत्थान जो शब्द है वो केवल इसी किताब में है. In this world, so many people were born. इस दुनिया में कई लोगों का जन्म हुआ है. So many people died. कई लोग मर भी जाते हैं. Even gods are born, gods are dead. और जो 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 भगवान कहलाते हैं वो आए भी, वो मरे भी और चले गए. वो भी आए थे, फिर एक दिन मरे थे. Jesus Christ एक दिन मरे थे. He also died. यीशु मसीह की भी मृत्यु एक दिन हुई. But on the third day, लेकिन तीसरे दिन, He became alive again. वो फिर से जीवित हुआ. He defeated death. और मृत्यु को उसने हरा दिया. He defeated death. मृत्यु को उसने हरा दिया. इसलिए उसको हम जिंदा खुदा कहते. सभी जिंदा खुदा ही है. सभी जिंदा है, पर यीशु को क्यों जिंदा कहलाते? He died, then he defeated death. He came out of death. क्योंकि वो मरा, लेकिन मृत्यु को हरा कर फिर से वो जीवित हुआ. Are you understanding what? क्या आप मेरी बातों को समझ पा रहे हो? There is a word called resurrection. एक शब्द है जो है पुनरुत्थान. You cannot find this word in any book. In this world. इस दुनिया के कोई भी किताब में आपको यह शब्द नहीं मिलेगा. Only one book talks about that book, that resurrection. केवल एक ही किताब है जो इस पुनरुत्थान के बारे में बात करता है. That is in this book. वो ये किताब है. And Jesus was resurrected the first. That is the first one who was ever resurrected. और यीशु वो पहला था जो कभी भी पुनरुत्थान उसने पाया. Yeah. Today that resurrected God is with us. आज वो पुनरुत्थान पाया परमेश्वर हमारे बीच. He will deliver many of you today. आप में से कईयों को वो छुड़ाने वाला है. Today he will deliver you from the spirit of death. और आज वो ये मृत्यु की आत्मा से आपको छुड़ाने वाला है. Yeah. When you say Lord deliver me, he will deliver. जब आप कहते हो कि प्रभु मुझे इस मृत्यु की आत्मा से छुड़ा दे, वो आपको छुड़ा देगा. He will deliver you today. वो निश्चित तौर पे आपको छुड़ा देगा. See what it says. I am the resurrection and the life. मैं ही पुनरुत्थान और जीवन. He who believes in me, though he may die, he shall live. जो कोई मुझ पर विश्वास करता है, यदि वो मर भी जाए तो भी जिएगा. Yes, he is going to live. और वो जरूर जिएगा. Let us turn to another verse. एक और वचन देखेंगे. Hebrews chapter 2 verse 9. इब्रानी दूसरा अध्याय नौवा वचन. Can we read it together? हम साथ में इसे पढ़ेंगे. Hebrews 2:9. इब्रानी दूसरा अध्याय नौवा वचन. But we see Jesus, who was made a little lower than angels, for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he, by the grace of God, might taste death for everyone. So he died to taste death for everyone. तो यीशु ने मृत्यु पाई ताकि हम सभी के लिए वो मृत्यु का स्वाद वो खुद ही चख ले. See, He went through it. He tasted that death. और उन्होंने वो इसके द्वारा वो गुजरे, वो मृत्यु को उन्होंने चखा. So that we get the benefit of that. ताकि उसका फायदा जो है वो हमें मिले. So Jesus Christ went through it. तो यीशु मसीह उसके द्वारा गुजरे. And he knows what death is. और वो जानते हैं कि मृत्यु क्या है. He knows what resurrection is. वो जानते हैं कि पुनरुत्थान क्या है. Now, on the day you die, और जिस दिन आप मरोगे, you know what will happen? क्या आप जानते हो कि आपके साथ क्या होगा? Jesus will come into you. यीशु मसीह आप में आएगा. He will come. वो आएगा. He will be with you. वो आपके साथ रहेगा. During the time when you die. उस समय जब आप मर रहे हो. And he will take you. और वो उसे आपको लिए चलेगा. Are you with me? That is the blessing of knowing Jesus as my Lord and Savior. और ये वो आशीष है
जो यीशु मसीह को अपने प्रभु और उद्धारकर्ता के तौर पर स्वीकारने से हमें मिलता है. दिस इज कॉल्ड एज द फ्री गिफ्ट. और यही वो मुफ्त में दिया गया हुआ एक तोहफा है. दिस गिफ्ट इज फॉर एवरी वन ऑफ यू. और ये भेंट आप में से हर एक के लिए है. You will not see death. आप मृत्यु को नहीं देखोगे. But you will see Jesus. आप यीशु को देखोगे. You will not see that ferocious death of fear. और आप fear of भयानक से दिखने वाला मृत्यु की आत्मा को नहीं देखोगे. That spirit of death you will not see. वो मृत्यु की आत्मा को आप नहीं देखोगे. But you will see the author of life. लेकिन आप जीवन के लेखक को देखोगे. Jesus Christ. यीशु मसीह. You can see him on that day. आप उन्हें उस दिन देख पाओगे. Many people have seen him on the day of their death. बहुत से लोगों ने मृत्यु के समय उन्हें देखा है. Let me give you one example. एक उदाहरण मैं आपको बताऊंगा. Acts chapter 7. प्रेरितों के काम 7वां अध्याय. Verse 54 onwards. Chop. Acts chapter. Here is a incident of a death of a man of God. और यहाँ पे एक मनुष्य परमेश्वर के दास की मृत्यु के बारे में लिखा गया है. Here you see this how it is. I will read this for you. You can listen to me. When the people heard these things, they were cut to their heart, and they gnashed at him with their teeth. But he, being full of the Holy Spirit, gazed into heaven. He means Stephen. But Stephen, being full of the Holy Spirit, gazed into heaven and saw the glory of God and Jesus standing at the right hand of God. And said, Look, I see the heavens opened and the Son of Man standing at the right hand of God. He said, Hey, I am seeing Jesus. He told everybody. But you know what they were doing? They cried out with a loud voice, stopped their ears and ran at them in one accord. They cast him out of the city and stoned him. Because others, they could not see what this man was seeing. और जो स्टीफन था वो यीशु मसीह को देख पा रहा था लेकिन दूसरे उसे देख नहीं पा रहे थे. वो डर गए. वो चिल्लाने लगे. What a tragedy. ये कितनी दुख की बात. But it is true. लेकिन ये सच्ची बात है. This man was seeing Jesus. वो यीशु को देख पा रहा था. He was about to die. वो मरने वाला था उस समय. Now, when you stone somebody, it will pain a lot. I think it will be the worst pain. जब आप किसी को पत्थर मारकर उसकी हत्या करने की कोशिश कर रहे हो तो बहुत दर्द होता होगा. बहुत दर्दनाक ये दर्द हो रहा है. But that will make no effect on the person. लेकिन ये कोई प्रभाव उस व्यक्ति पर नहीं डालेगा. Because his eyes have seen Jesus. क्योंकि उसकी आंखों ने यीशु को देख लिया है. So this man was seeing Jesus. तो ये व्यक्ति यीशु को देख पा रहा था. These guys were shouting. ये लोग can you imagine this situation? उधर जो दूसरे लोग थे वो चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे. People are in their own world, shouting and screaming. लोग अपनी ही दुनिया में थे, वो चिल्ला रहे थे, चीख रहे थे. But some people are seeing Jesus. लेकिन कुछ लोग यीशु को देख पा रहे थे. Even in this earth, you keep seeing Jesus. इस पृथ्वी पर भी आप यीशु को लगातार देखते रहे. In your families, you keep seeing Jesus. अपने परिवारों में आप लगातार यीशु को देखते रहे. In your offices, you keep seeing Jesus. अपने दफ्तरों में आप यीशु को देखते रहे. People are busy with so many things. लोग कई चीजों में उलझे हुए हैं. Let them be. Leave them alone. उन्हें वैसे ही छोड़ दीजिए. You be alone with Jesus. आप अकेले रहे यीशु के साथ. Stephen was talking to Jesus. Stephen यीशु मसीह से बात कर रहा था. See what he said, Lord. देखो क्या कह रहा है. Jesus, receive my spirit. He said like that. वो यीशु से कह रहा है कि प्रभु मेरी आत्मा को तुम संभालो. Verse 59, Lord, receive my spirit. 59वां वचन, प्रभु मेरी आत्मा को आप स्वीकारें. And he also prayed at that time. और उस समय उसने प्रार्थना की. Do not charge them with this sin of killing me. और ये स्टीफन ने प्रार्थना किया कि इन लोगों को मेरे हत्या का कारण नहीं बनाना प्रभु. Please understand this. इसको समझिए. People, see, I tell you, children of God can see Jesus on that day. परमेश्वर के संतान उस दिन यीशु को देख पाएंगे. Yeah, you need to see Jesus. आपको यीशु को देखना है. You will see Jesus. आपको यीशु को देखना है. You will never see that spirit of death. आप मृत्यु की आत्मा को कभी नहीं देखोगे. As a child of God, you will never see that spirit of death.
परमेश्वर के संतान होने के नाते आप कभी नहीं देखोगे. You will see Jesus. आप यीशु को देखोगे. And angels will take you. और स्वर्गदूत आपको लिए चलेंगे. Many elderly people are very emotional. You are saying yes, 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 yes. Oh, yes, Jesus is. I want the young people to get excited about the word of God. और मैं चाहता हूँ कि जो जवान लोग हैं आप उत्साहित हो जाएं परमेश्वर के वचन के बारे में सुनकर. It is not when you these things you should know when you become old. You need to know when you are young. ये बातें ऐसे नहीं है कि जब आप बुजुर्ग होते हो तब आपको जानना जरूरी है, लेकिन जवान जब होते हो तब जानना जरूरी है. You need to know it today. आपको आज ही से जानना है. That my day of death is a glorious day. आपको जानना है कि आपकी मृत्यु का दिन में महिमा से भरा हुआ दिन. Yes, because it is the day where I will see Jesus. क्योंकि ये वो दिन है जब मैं यीशु को देखूंगा. And angels will carry me to his bosom. और स्वर्गदूत आपको उसके पास लिए चलेंगे. That is the gift of God. और यही परमेश्वर का भेंट है. When I will never see the spirit of death, why should I be afraid today? और जब मैं कभी भी मृत्यु की आत्मा को नहीं देखने वाला तो मैं आज क्यों भयभीत होऊंगा? Why should I be afraid today? मैं आज क्यों भयभीत होऊंगा? Why should you be afraid today? आप क्यों भयभीत होंगे? Today you have, there is no way a child of God should be afraid.